हेलो, वेलकम बैक वंस अगेन इन माइक्रो कंट्रोलर्स एंड एप्लीकेशन सब्जेक्ट। तो इन अवर लास्ट लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड द टॉपिक ऑफ मोड्स ऑफ टाइमर्स ऑफ 8051। तो वी हैव कंप्लीटेड इन डिटेल द मोड्स ऑफ टाइमर्स ऑफ 8051, मोड 0, मोड 1, मोड 2 एंड मोड 3। नाउ कंटिन्यूइंग द सेम यूनिट चैप्टर नंबर 3, 8051 टाइमर्स इंटरप्ट्स एंड सीरियल एंड पैरेलल कम्युनिकेशन। नाउ टूडेज लेक्चर लर्निंग ऑब्जेक्टिव इज एक्सप्लेन सीरियल कम्युनिकेशन एज अ पार्ट ऑफ 8051। So today we are going to see the serial communication part in this chapter. So what are the special function registers related with serial communication? Today we are going to see in this lecture. In the end of the lecture, you must be able to give the answer of the question. Do you know the name of serial communication special function register? So in the end of the lecture, you must be able to give the name of special function register used in serial communication. Like we have seen the special function register used in timer operation such as TMOD register, TCON register. So similarly for serial communication also, the special function registers are used to special function registers are involved in serial communication. So in the end of the lecture, you must be able to know, you must be able to give the name of the of those register which are used for serial communication of 8051 microcontroller. So today's lecture content is introduction to serial communication. Then the registers which are involved in serial communication are SBUF register, means serial buffer register. Then SCON, serial control register, like you have seen in TCON, timer control. So similarly for serial communication, there is a special register is known as serial control, SCON register. So today we are going to see these two register formats, SBUF and SCON register. And we are going to see the modes of serial communication also. Like in timers, there are four modes for operation. Similarly, for serial communication also, there are four modes for serial communication also. Mode 0, mode 1, mode 2 and mode 3. So in this lecture only, we are going to see the two registers as well as the modes of serial communication. So this is the concept map. The concept map is illustrating us the serial communication SFRs which are involved in serial communication, SBUF register and SCON register. So first we are going to understand these two register format, SBUF register, SCON register. Then in the end of the lecture, we are going to see what are the different modes of serial communication. So all the four modes, mode 0, mode 1, mode 2 and mode 3, we are going to see in detail of serial communication. So this is the concept map. Now first we are going to understand, now let us understand what do you mean by serial communication. Serial communication kya hota hai, sabse pehle hum logo ko ye understand karna hai. So what do you mean by serial communication? So serial communication mein kya hota hai, aapka data serially transmit hota hai, serially receive hota hai. What do you mean by serially transmit hona, serially receive hona? Serially transmit, serially receive ka matlab ye hota hai, bit by bit aapka data transfer hota hai. Bit by bit, single bit at a one time aapka data kya hota hai, ट्रांसमिट होता है, यानी एक एक बिट करके, सीरियली एक एक बिट करके आपका डेटा ट्रांसमिट होगा, एक एक बिट करके आपका डेटा रिसीव होगा. तो इसको क्या बोलते हैं, सीरियल कम्युनिकेशन. तो यहाँ पे आपको पहले स्टार्टिंग में यहाँ पे सेंटेंस में वही दिखाया हुआ है, सीरियल कम्युनिकेशन इज द प्रोसेस ऑफ सेंडिंग डेटा वन बिट एट अ टाइम. बात समझ में आई आपको? तो यहाँ पे जो डेटा जो ट्रांसमिट होता है, जो रिसीव होता है, वो वन बिट एट अ टाइम होता है. यानी एक टाइम पे एक ही बिट ट्रांसमिट होगी, एक ही बिट रिसीव होगी, एक साथ सारे ऐसा ग्रुप ऑफ बिट नहीं ट्रांसमिट होगी. तो वो जो ग्रुप ऑफ बिट एक साथ ट्रांसमिट होता है उसको पैरेलल कम्युनिकेशन बोलते हैं. उसको क्या बोलते हैं, पैरेलल कम्युनिकेशन बोलते हैं. यानी आपको उतने सारे वायर्स लगेंगे जो एक साथ एक ही टाइम पे डेटा को ट्रांसमिट करेंगे. सीरियल कम्युनिकेशन में क्या होता है, एक ही वायर में आपका डेटा क्या होगा, ट्रांसमिट होगा, लेकिन खाली कंडीशन क्या है कि एक टाइम पे एक ही बिट ट्रांसमिट होगा, एक टाइम पे एक ही बिट रिसीव होगा. तो इसको सीरियल कम्युनिकेशन बोलते हैं. तो सीरियल कम्युनिकेशन इज द प्रोसेस ऑफ सेंडिंग डेटा वन बिट एट अ टाइम सिक्वेंशियली ओवर अ कम्युनिकेशन चैनल. तो जो आपका कम्युनिकेशन चैनल है जिसपे आप डेटा ट्रांसमिट कर रहे हो, तो उसमें आपका डेटा सीरियली ट्रांसमिट होगा. सीरियली ट्रांसमिट होने का मतलब ये होता है एक टाइम पे एक ही बिट डेटा ट्रांसमिट होगा. जैसा कि आपको पता है, हम लोग ने पिन डायग्राम ऑफ 8051 माइक्रो कंट्रोलर देख चुके थे फर्स्ट चैप्टर में ही. तो इन 8051 वी हैव टू डेडिकेटेड पिन्स फॉर सीरियल कम्युनिकेशन. तो हमारे पास 8051 माइक्रो कंट्रोलर में दो डेडिकेटेड पिन है सीरियल कम्युनिकेशन से रिलेटेड, जो पोर्ट 3 में है. पोर्ट 3 के डुअल फंक्शन में हम लोग ने देखे थे. तो पोर्ट 3 की जीरो जो पिन है वो आपकी कौन सी पिन है, TXD
और पोर्ट 3 की जो वन पिन है वो आपकी क्या है, RXD, ठीक है। यहाँ पे शायद उल्टा दिया हुआ है, आई थिंक ना आप लोग देख लेना, करेक्ट कर लेना। मेरे हिसाब से पहले ऊपर RXD है, फिर बाद में TXD है, तो यहाँ पे शायद मिस्टेक है, यहाँ पे मिस्टेकली ऐसा हो गया है। P3.0 इज RXD एंड P3.1 इज TXD, ठीक है, उसको करेक्ट देख लेना आप लोग एक बार अपनी तरफ से वेरीफाई कर लेना जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है। फर्स्ट पिन इज PXD, तो ये P3.0 पिन है और ये P3.1 पिन होगी, ये पिन नंबर 11 और ये पिन नंबर 10, ये आप एक बार वेरीफाई कर लेना अपनी तरफ से, थोड़ा सा इधर पे शायद मिस्टेक लग रहा है मुझे। सो RXD TXD पिन करके दो पिन आपके पिन डायग्राम में अवेलेबल है 8051 माइक्रो कंट्रोलर में। एक है आपका RXD, RXD स्टैंड फॉर रिसीव डेटा सीरियली और TXD स्टैंड फॉर ट्रांसमिट डेटा सीरियली। तो ये दो पिन के थ्रू आपका डेटा ट्रांसमिट होता है और रिसीव होता है 8051 माइक्रो कंट्रोलर में। तो 8051 माइक्रो कंट्रोलर का जब भी आप यूज करोगे, सीरियल कम्युनिकेशन का जब भी पर्पस आप यूज करोगे, तो वहां पे आपको ये दो पिन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये जो दो पिन है P3.0 P3.1, ये सीरियली कम्युनिकेशन के लिए यूज होती है, सीरियल कम्युनिकेशन के लिए यूज होती है। अब देखो सीरियल कम्युनिकेशन होता क्या है, यहाँ पे एक डायग्राम आपके सामने दिखा रहा है, तो ये डायग्राम में आपको समझ में आएगा कि हाउ सीरियल कम्युनिकेशन इज परफॉर्म। सबसे पहले सीरियल कम्युनिकेशन परफॉर्म कराने के लिए आप देखो, पहले तो इंटीमेट होना चाहिए। जब भी आप अगर डेटा ट्रांसमिट करा रहे हो या डेटा रिसीव करा रहे हो, तो अगर फॉर एग्जांपल ट्रांसमिट करा रहे हो, तो वहाँ पे जो एंडिंग पार्ट है वहाँ पे आपको ये पता दिलाना जरूरी है कि कब मेरा डेटा बिट स्टार्ट हो रहा है और कब मेरा डेटा बिट क्लोज हो रहा है। तो ये बहुत जरूरी होता है, हमारे डेटा के साथ में हमको स्टार्ट और एंड में दो बिट एक्स्ट्रा बिट लगानी पड़ती है अपने डेटा के साथ में। एक बिट इंडिकेट करेगी कि यहाँ से मेरा डेटा शुरू होगा और एक बिट यहाँ पे इंडिकेट करेगी यहाँ पे मेरा डेटा खत्म होगा। तो स्टार्टिंग वाली जो बिट आपको नजर आ रही, स्टार्ट बिट, ये हमेशा जीरो होती है, लॉजिक जीरो होती है, गोस लो गोस आउट ऑफ फर्स्ट। तो ये सबसे पहले जाएगी स्टार्ट बिट, ये स्टार्ट बिट से मालूम पड़ेगा कि हाँ अब इसके बाद से जो आने वाला है वो डेटा आने वाला है, वो लॉजिक वन हो रहा है लॉजिक जीरो, क्योंकि देखो डेटा आपका कुछ भी ट्रांसमिट होगा वो वन से जीरो में ही ट्रांसमिट होगा, ठीक है। तो सबसे पहले वाली इंटीमेशन वाली जो बिट होती है वो स्टार्ट बिट होती है, स्टार्ट बिट के बाद आपका डेटा आना चालू होता है। तो आप जो भी डेटा रखोगे लॉजिक वन लॉजिक जीरो वो ट्रांसमिट होगा सीरियली एक बाय एक एक बाय एक, और जब आपका डेटा खत्म हो जाएगा, ये लास्ट डेटा आपका ट्रांसमिट हो जाएगा, तो उसके बाद एक स्टॉप बिट भी भेजना जरूरी होता है। ये जो हाई बिट है ये स्टॉप बिट है और स्टार्टिंग की जो लो बिट है वो सॉरी ये जो लास्ट वाली जो हाई है वो स्टॉप बिट है और ये जो पहली वाली लॉजिक जीरो वाली बिट है ये क्या है कि स्टार्ट बिट है। तो ये दो बिट हमेशा फिक्स रहती है अपने डेटा के साथ में, जिससे आपके एंडिंग पार्ट वालों को मालूम पड़ता है कि कब मेरा डेटा चालू होने वाला है कब मेरा डेटा खत्म होने वाला है, ओके। तो ये स्टार्ट बिट और ये स्टॉप बिट बहुत जरूरी होता है। तो इस तरीके से आपका सीरियली क्या होता है, डेटा ट्रांसमिट होता है, सीरियली डेटा रिसीव होता है, सीरियल कम्युनिकेशन परफॉर्म होता है। तो ये मिडल पोर्शन में आपका क्या है, डेटा एक्चुअल डेटा जो आपको एक्चुअली डेटा भेजना है ट्रांसमिट कराना है, तो वन बिट एट अ टाइम डेटा जाता है। और इन डेटा के प्रिकॉशन में आगे आपको एक दो एक्स्ट्रा बिट्स लगानी पड़ती है आगे पीछे, एक स्टार्ट बिट होती है एक स्टॉप बिट होती है। स्टार्ट बिट से मालूम पड़ता है कि आपका डेटा स्टार्ट हो रहा है, स्टॉप बिट से मालूम पड़ता है कि आपका डेटा यहाँ पे खत्म हो चुका है। तो ये हमेशा लॉजिक जीरो रहेगा स्टार्ट बिट और ये हमेशा लॉजिक वन रहेगा आपका स्टॉप बिट। तो ये हमेशा दो फिक्स रहेगा आपके डेटा के बीच में, तो इससे आपको मालूम पड़ेगा। और ये जो डेटा रहेगा वो हमेशा आपका कितने बिट का रहेगा, 8 बिट का डेटा रहेगा, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो हमेशा आपका डेटा जो ट्रांसमिट होगा वो 8 बिट डेटा ट्रांसमिट होगा। तो उन 8 बिट डेटा के आगे और पीछे एक स्टार्ट बिट एक स्टॉप बिट होगा। जो लॉजिक जीरो वाली बिट आएगी वो आपकी कौन सी रहेगी, स्टॉप बिट रहेगी सॉरी स्टार्ट बिट रहेगी, और लॉजिक वन वाली जो बिट रहेगी वो आपकी क्या रहेगी, स्टॉप बिट रहेगी, ठीक है। तो ये बीच में 8 बिट का डेटा ट्रांसमिट हो रहा है और आगे पीछे आपकी दो एक्स्ट्रा बिट है जो आपको इंडिकेट करती है कि कब डेटा शुरू हो रहा है कब डेटा खत्म हो रहा है। इस तरीके से सीरियल कम्युनिकेशन परफॉर्म होता है। अब आते हम लोग आगे बढ़ते हैं कि वो कौन से रजिस्टर्स इन्वॉल्व होते हैं सीरियल कम्युनिकेशन के लिए। तो दो रजिस्टर इन्वॉल्व होते हैं सीरियल कम्युनिकेशन के लिए, एक होता है SBUF रजिस्टर जिसको बोलते हैं सीरियल बफर रजिस्टर। तो ये सीरियल बफर रजिस्टर क्या है, कौन सा रजिस्टर है, ये जस्ट एक 8 बिट का रजिस्टर है जो किस लिए यूज होता है, आपके डेटा को कैरी करने के लिए यूज होता है। यानी आपको सीरियली जो भी डेटा ट्रांसमिट करना है या रिसीव कराना है वो हमेशा आप किसके थ्रू कराओगे, सीरियल बफर रजिस्टर के थ्रू कराओगे। तो ये सीरियल बफर रजिस्टर के अंदर कोई आपको ऐसा कुछ पिन्स वगैरह नजर नहीं आएंगे, कोई फंक्शन वाला नंबर कुछ नजर नहीं आएगा। ये सिर्फ किस लिए यूज होता है, आपके डेटा को पहुंचाने के लिए और डेटा को रिसीव करने के लिए। तो SBUF रजिस्टर क्या है, SBUF रजिस्टर इसलिए इसका नाम है बफर,
तो बफर का काम खाली क्या रहता है, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम रहता है, ठीक है। तो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम रहता है, तो ये एसबब रजिस्टर है। तो एसबब रजिस्टर का काम क्या होता है, जो भी सीरियल कम्युनिकेशन के लिए डेटा आपको ट्रांसमिट कराना है या रिसीव कराना है, वो डेटा आप हमेशा किसके थ्रू करवाओगे, एसबब रजिस्टर के थ्रू करवाओगे। मान के चलो आपको सीरियली कोई डेटा है 8 बिट का डेटा है, वो आपको भेजना है, तो पहले आपको एसबब रजिस्टर में भेजोगे, फिर वो एसबब रजिस्टर से आपका डेटा ट्रांसमिट होगा। अब मान के चलो आपको कोई डेटा रिसीव करना है कहीं से सीरियली, तो पहले वो एसबब रजिस्टर में आएगा, फिर जाके आप कहीं पे भेज सकते हो उसको, कहीं दिखा सकते हो। तो सीरियल बफर रजिस्टर है, 8 बिट स्पेशल फंक्शन रजिस्टर है। एसबब इज यूज टू सेव द डेटा टू बी सेंड सीरियली थ्रू टीएक्सडी पिन, तो टीएक्सडी पिन के थ्रू ये डेटा सीरियली ट्रांसमिट करेगा। एंड ऑल्सो सेव डेटा रिसीव सीरियली थ्रू आरएक्सडी पिन इन माइक्रोकंट्रोलर 8051। तो जब आपको ट्रांसमिट कराना होगा तो यहाँ पे से आपको ट्रांसमिट कराना होगा, टीएक्सडी पिन के थ्रू जाएगा, और जब आपको रिसीव कराना होगा तो आरएक्सडी पिन से रिसीव होकर एसबब रजिस्टर में आएगा, ठीक है। जब आपका डेटा रिसीव होगा तो माइक्रोकंट्रोलर की जो आरएक्सडी पिन है वहाँ से डेटा रिसीव होकर कहाँ पे आएगा, सीरियल बफर रजिस्टर में आएगा। और जब आपको ट्रांसमिट कराना होगा तो आपको सबसे पहले वो एसबब रजिस्टर में रखना होगा डेटा, और वो एसबब रजिस्टर से आपको कहाँ पे उसको ट्रांसमिट कराना होगा, टीएक्सडी पिन से ट्रांसमिट कराना होगा। तो इस तरीके से ये सब चलता है। एक देखो एक सिंपल प्रोग्रामिंग यहाँ पे दिया हुआ है किस तरीके से आप डेटा को ट्रांसमिट करा सकते हो, भेज सकते हो। तो एसबब रजिस्टर को आप किस तरीके से एक्सेस कर सकते हो, इसका इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है किस तरीके से एक्सेस करोगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई आस्की कैरेक्टर भेजना है, आस्की कैरेक्टर सीरियली आप आस्की कैरेक्टर को भी भेज सकते हो, अल्फाबेट। जैसे अगर आपको वेलकम डिस्प्ले कराना है एलसीडी पे, तो वेलकम डिस्प्ले कराने के लिए आपको डब्ल्यू ई एल ये सीरियली आपको भेजना पड़ेगा एलसीडी पे। तो वो सीरियली आप किस तरीके से भेजोगे, तो सबसे पहले आपको उसका आस्की कैरेक्टर एसबब रजिस्टर में भेजना पड़ेगा। तो देखो उसका सेंटेंस लिखा हुआ है, मूव एसबब कॉमा हैश, और ये इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा हुआ है। तो इसका मतलब क्या होता है, ये इन्वर्टेड कॉमर्स में कभी भी लिखा हुआ होता है उसको बोलते हैं आस्की कैरेक्टर। तो ये आस्की कैरेक्टर आप इमीडिएटली कहाँ पे भेज रहे हो, कौन से रजिस्टर में भेज रहे हो, एसबब रजिस्टर में। तो ये आस्की कैरेक्टर का कोड बनेगा जो 0 से 1 का कोड रहेगा, और वो 0 से 1 का कोड आपका ये एसबब रजिस्टर में 8 बिट के रजिस्टर में आ जाएगा। तो ये जितने भी आस्की कैरेक्टर्स बोलिए या कुछ भी आप डेटा बोलो, उन सब का 8-बिट कोड जनरेट होगा, वो 8-बिट कोड आपका एसबब रजिस्टर में इंसर्ट हो जाएगा, और यही सीरियली आपका ट्रांसमिट होगा। तो आप एसबब रजिस्टर में आप क्या डाल रहे हो, इमीडिएटली आस्की कैरेक्टर ए। उसी तरीके से आप क्या कर रहे हो, फिर एक्यूमुलेटर से अगर आपको रिसीव करना है, यानी आपको डेटा रिसीव करना है, तो एक्यूमुलेटर में है तो एक्यूमुलेटर से फॉर एग्जाम्पल आप उसको कहाँ पे भेज रहे हो, एसबब रजिस्टर में भेज रहे हो। या ट्रांसमिट कराना है तो ट्रांसमिट कराने के लिए एसबब रजिस्टर से आप यहाँ पे ले रहे हो, ठीक है। आवाज समझ में आई आप लोग को? तो ये है आपका मूव एसबब कॉमा ए, फिर इसके बाद आपका आ गया मूव ए कॉमा एसबब। तो एसबब रजिस्टर से आप एक्यूमुलेटर में भी प्लेस कर सकते हो। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस है जो आपके यूज होते हैं, इसमें यूज होते हैं एसबब रजिस्टर से रिलेटेड यूज होते हैं। तो एसबब रजिस्टर बेसिकली क्या है, सीरियल बफर रजिस्टर, जिसका सिर्फ काम क्या है, जो भी आप डेटा ट्रांसमिट करोगे, जो भी डेटा आप रिसीव करोगे, वो एसबब रजिस्टर के थ्रू ट्रांसमिट और रिसीव होगा। तो ये जस्ट एक ब्लैंक 8-बिट का रजिस्टर है जो सिर्फ किसके लिए यूज होता है, सीरियल डेटा को कैरी करने के लिए यूज होता है। तो सीरियल कम्युनिकेशन में जो भी डेटा होगा वो सब इसमें आएगा, प्लेस होगा, और इसके थ्रू ट्रांसमिट और इसके थ्रू रिसीव होगा। तो इट इज सीरियल बफर रजिस्टर। अब आते बहुत इंपॉर्टेंट रजिस्टर है, इसका जानना बहुत जरूरी है, दैट इज सेकेंड एसकॉन रजिस्टर, सीरियल कंट्रोल रजिस्टर। तो अब ये सीरियल कंट्रोल रजिस्टर क्या होगा, जितने भी सीरियल कम्युनिकेशन के कंट्रोलिंग है वो सारे सब चीज़ इस रजिस्टर में दिया हुआ है। तो एसकॉन इज सीरियल कंट्रोल रजिस्टर, ये 8-बिट का रजिस्टर है, जैसा कि आपको फॉर्मेट नज़र आ रहा है, इट इज़ ऑल्सो 8-बिट रजिस्टर, ये 8-बिट रजिस्टर का फॉर्मेट नज़र आ रहा है। इट इज़ यूज टू प्रोग्राम द स्टार्ट बीट, स्टॉप बीट एंड डेटा बीट्स ऑफ डेटा फ्रेमिंग। तो ये किस लिए यूज़ होता है, सीरियल कंट्रोल किस लिए यूज़ होता है, अगर आपको कुछ प्रोग्राम करना है, स्टार्ट बीट स्टॉप बीट चेंज करना है, डेटा बीट्स को चेंज करना है, या डेटा की फ्रेमिंग प्रॉपरली करना है, तो वहाँ पे ये पर्टिकुलर आपका एसकॉन रजिस्टर यूज होगा। और एसकॉन रजिस्टर में सीरियल कम्युनिकेशन के 4 मोड्स है, तो कौन से मोड में आपको सेट करना है वो सारी चीज़ इसके अंदर नजर आएगी। आपका सीरियली डेटा रिसीव हो गया, ट्रांसमिट हो गया, वो कैसे मालूम पड़ेगा, क्या चीज़ है वो, कौन सी चीज़ मॉनिटर करने को मिलेगी, तो एसकॉन रजिस्टर में आपको वो सारी चीज़ नज़र आएगी। जैसा कि आपको दिख रहा है
ये 8 बिट का रजिस्टर फॉर्मेट में आपके सामने डिस्प्ले करा रहा हूँ। तो 8 बिट का रजिस्टर फॉर्मेट किसका ये एसकॉन रजिस्टर का है, सीरियल कंट्रोल रजिस्टर है। अब देखो इसमें सबसे पहली बिट जो है D0 बिट, सबसे पहली बिट D0 बिट यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है RI। तो RI स्टैंड फॉर रिसीव इंटरप्ट, रिसीव इंटरप्ट। रिसीव इंटरप्ट का मतलब क्या, जब आप डेटा सीरियली रिसीव कर रहे हो तो अगर वो डेटा सीरियली रिसीव हो गया तो उसका इंटीमेट कहाँ से मिलेगा आपको, फ्रॉम वेयर यू आर गोइंग टू इंटीमेट, आपको इंटीमेशन कहाँ से मिलेगा कि आपका डेटा सीरियली रिसीव हो गया, तो ये RI रजिस्टर के या RI फ्लैग से मिलेगा। रिसीव इंटरप्ट फ्लैग बोलेंगे इसको, फ्लैग क्या है मतलब ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा, वन हो जाएगा ऑटोमेटिकली, क्या हो जाएगा ये सेट हो जाएगा, वन हो जाएगा। इंडिकेट क्या होगा कि इससे मालूम पड़ेगा कि आपका डेटा सीरियली क्या हो गया, रिसीव हो गया। तो RI क्या है, रिसीव इंटरप्ट फ्लैग, ये एक फ्लैग रजिस्टर है रिसीव इंटरप्ट फ्लैग, ये जो ऑटोमेटिकली सेट होता है, कब ऑटोमेटिकली सेट होगा, जब आपका सीरियली डेटा रिसीव हो गया, यानी आप कोई डेटा सीरियली रिसीव कर रहे थे तो अब वो पूरी तरीके से रिसीव हो गया, वो कहाँ से मालूम पड़ेगा, वो आपको यहाँ से मालूम पड़ेगा, ये बिट ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगी, वन हो जाएगी और ये इंटरप्ट जनरेट करेगी। इंटरप्ट का मतलब आगे आपको मालूम पड़ेगा, इंटरप्ट मतलब क्या होता है कि कोई बीच में अननेसेसरी किसी को अर्जेंसी आ जाती है तो अपना जो मेन काम वो कर रहा होता है उसको रोक के वो अर्जेंट वाले काम को फिर उसको जल्दी से देना होता है। कभी कभी होता है ना, आप कोई काम कर रहे होते हो लेकिन बीच में आके कोई आपको स्टॉप कर देता है, बोलता है कि अर्जेंसी है, जरा ये काम को जरा जल्दी से देख लो, अर्जेंटली हैंडल कर लो, तो आप अपना जो काम कर रहे थे उसको छोड़ के फिर जल्दी से आप क्या करते हो, जो आपसे सर्विस मांग है उसको आप पहले क्या करते हो, हैंडल करते हो। तो इसको बोलते हैं इंटरप्ट बोलते हैं। तो ये जो डेटा आपका रिसीव हो जाएगा, तो जब डेटा रिसीव हो जाएगा तो ये फ्लैग से आप ऑटोमेटिकली सेट होगा और इंटरप्ट जनरेट होगा। इंटरप्ट जनरेट होगा मतलब उसका स्पेशल एड्रेस होता है, वो एड्रेस पे जाके उस दर पे काम करेगा, सब रूटीन पे जाके काम करेगा। तो ये बेसिकली पहले तो आपको सिर्फ एक शॉट ये याद रखना है कि ये जो बिट है ये ऑटोमेटिकली सेट होगी कब, जब आपका सीरियली डेटा रिसीव हो जाएगा। फिर TI फ्लैग है, TI फ्लैग कब यूज होगा, जब आपका सीरियली डेटा पूरी तरीके से ट्रांसमिट हो जाएगा। जब आपका सीरियली पूरा डेटा ट्रांसमिट हो जाएगा तो ट्रांसमिट हो जाएगा तो आपका ये फ्लैग ऑटोमेटिकली सेट होगा, TI फ्लैग। तो ये इंडिकेट करेगा कि हाँ आपका डेटा पूरी तरीके से ट्रांसमिट हो चुका है। तो ये RI TI पहले दो पिन थे जो पहले ही क्लियर हो गया। RI स्टैंड फॉर रिसीव इंटरप्ट फ्लैग, TI स्टैंड फॉर ट्रांसमिट इंटरप्ट फ्लैग। तो जब आपका डेटा पूरी तरीके से ट्रांसमिट हो जाएगा तो TI फ्लैग सेट होगा, जब डेटा पूरी तरीके से रिसीव हो जाएगा तो RI फ्लैग सेट होगा। अब आते आगे बढ़ते हैं RB8 और TB8 की तरफ। तो ये RB8 जो है, TB8 जो है, ये रिसीव बिट 8 है। रिसीव बिट 8 का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपको ये SBUF रजिस्टर अभी नज़र आ रहा था, ये SBUF रजिस्टर में जो टोटल डेटा जो ट्रांसमिट होगा या टोटल डेटा जो रिसीव होगा वो कितना होगा, 8 बिट ही होगा ना, दैट इज नंबरिंग फ्रॉम D0 टू D7। तो जो भी सीरियली डेटा आपका ट्रांसमिट होगा, रिसीव होगा, वो कितने बिट का होगा, 8 बिट का होगा। लेकिन अपने पास सीरियल कम्युनिकेशन 8051 में कुछ मोड ऐसे भी है जो 9 बिट का ट्रांसमिशन, 9 बिट का रिसेप्शन भी करते हैं, वो हम लोग मोड्स में देखेंगे। तो वो 9वीं बिट कौन सी होगी, वो 9वीं बिट कौन सी होगी जो डेटा ट्रांसमिट हुआ, जो डेटा रिसीव हुआ। यहाँ पे तो SBUF रजिस्टर में तो सिर्फ 8 बिट ही डेटा आएगा, दैट इज नंबरिंग फ्रॉम D0 टू D7। तो D0 से D7 कितना बिट ट्रांसमिट होगा, कितना बिट रिसीव होगा, सिर्फ टोटल 8 बिट होगा। तो अपने पास कुछ मोड्स ऐसे हैं जिसमें 9 बिट डेटा ट्रांसमिशन और रिसेप्शन होता है। तो वो 9 बिट डेटा जो रिसीव होगी या ट्रांसमिट होगी वो पिन नंबर कहाँ पे, वो SCON रजिस्टर में। तो SCON रजिस्टर में वो 9 बिट ट्रांसमिशन और रिसेप्शन का फैसिलिटी दिया हुआ है। ये RB8 जो है वो स्टैंड करता है किसके लिए, रिसीव बिट नंबर 8। तो रिसीव बिट 8 नंबर 8 मतलब ये 9th बिट है। अगर आप D0 से पकड़ ले हो तो D0 से लेकर D7 8 बिट हुआ और नंबर 8 वाली बिट कितनी हो गई, 9 बिट हो गई। तो ये जो RB8 है ये 9th बिट रिसेप्शन हो गई, यानी 9वीं बिट रिसेप्शन करने के लिए, रिसीव करने के लिए ये बिट इस्तेमाल होगी, जहाँ से आप 9th बिट को रिसीव कर सकते हो। उसी तरीके से अगर 9 बिट ट्रांसमिट करना है तो आप ये बिट का इस्तेमाल करोगे, ये बिट के थ्रू आप 9th बिट डेटा, यानी 9th वाला डेटा, 9th बिट का डेटा आप ट्रांसमिट कर पाओगे। ठीक है, तो बात समझ में आ रही है। तो कुछ मोड्स ऐसे हैं सीरियल कम्युनिकेशन में जो क्या करते हैं, 9 बिट का डेटा ट्रांसमिट और रिसीव करते हैं। तो उसके लिए जो 9th बिट है वो कहाँ पर इस्तेमाल करने को दिया गया है, SCON रजिस्टर में दिया गया। तो SCON रजिस्टर में ये RB8 स्टैंड फॉर रिसीव बिट नंबर 8 एंड TB8 स्टैंड फॉर ट्रांसमिट बिट नंबर 8। तो बिट नंबर 8 मतलब कंफ्यूज मत होना कि ये तो सर 8 नंबर की बता रहे, तो 8 नंबर मतलब यहाँ से काउंट करोगे तो D0 से D7 ये 8 हो गए, तो नंबर 8 जो है वो 9th बिट का डेटा है। ठीक है ना, D0 से D7 तो ऑलरेडी नंबरिंग में हो गया, अब बचा क्या, उसके बाद नेक्स्ट नंबर कौन सा आएगा, तो 8 नंबर आएगा।
तो ये जो 8 नंबर लिखा हुआ है ये मतलब क्या है कि 9th वाली डेटा बिट रिसीव हो रही है, 9th वाली डेटा बिट ट्रांसमिट हो रही है। अब आगे बढ़ते हैं, ये जो D4 पे लिखा हुआ है REN, REN का मतलब होता है रिसीव एनेबल। तो अगर आपको कोई भी डेटा सीरियली रिसीव करना है तो ये पिन को हाई करना जरूरी है, अदरवाइज आप सीरियली रिसीव नहीं कर पाओगे। ऐसा ट्रांसमिशन के लिए तो नहीं दिया हुआ है लेकिन रिसीव करने के लिए जरूर दिया हुआ है। तो ये REN स्टैंड फॉर रिसीव एनेबल। जब तक का आप रिसीव एनेबल को हाई नहीं दोगे, एनेबल नहीं करोगे, तब तक आप कोई भी डेटा सीरियली रिसीव नहीं कर पाओगे। तो ध्यान से, कभी भी आपको डेटा रिसीव करना है, कोई भी डेटा रिसीव करना है, तो ASCON की जो पिन नंबर D4 है इसको सेट करना जरूरी है इन ऑर्डर टू रिसीव योर डेटा। तो जब तक आप इसको एनेबल करोगे नहीं, रिसीव एनेबल को हाई दोगे नहीं, तब तक आप कोई भी डेटा सीरियली रिसीव कर नहीं पाओगे। इसके लिए ASCON रजिस्टर में आके जब भी आपको सीरियल कम्युनिकेशन में कोई डेटा रिसीव करना है, तो रिसीव करने के लिए सबसे पहला काम आपको ये करना है कि REN को हाई करना होगा, REN को हाई करना होगा, रिसीव एनेबल पिन को हाई करना होगा। अनलेस एंड अंटिल आप रिसीव एनेबल पिन को हाई नहीं करोगे, यू आर नॉट एबल टू रिसीव एनी डेटा, तो आप कोई भी डेटा को रिसीव नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो ये इज दैट क्लियर। तो ये REN किसके लिए यूज होती है, रिसीव एनेबल पिन। फिर इसके बाद है SM2, SM0, SM1। तो ये तीनों पिन जो है वो किस लिए यूज होती है, मोड के लिए यूज होती है, मोड को डिसाइड करने के लिए। हालांकि SM2 जो है वो यूज नहीं होती है, वो SM2 रिजर्व किया हुआ है अगर आप 8086 माइक्रो प्रोसेसर यूज करोगे, क्योंकि अपने पास 8085 में कितने मोड्स है सीरियल कम्युनिकेशन के, 4 मोड्स है। तो 4 मोड के हिसाब से सिर्फ ये 2 पिन काफी है। कौन सी 2 पिन, SM0, SM1। ये SM2 पिन का इस्तेमाल नहीं होगा, कहाँ पे नहीं होगा, ये 8051 में यूज नहीं होगा। ये SM2 की पिन इस्तेमाल कब होगा, सीरियल मोड 2 वाली पिन का इस्तेमाल कब होगा, जब आप 8086 माइक्रो प्रोसेसर या 80 दूसरा का टाइप का माइक्रो कंट्रोलर यूज करोगे जिसमें आपको ज्यादा मोड लगते हैं, तब जाके ये पिन का इस्तेमाल होगा। ये 8051 माइक्रो कंट्रोलर में यूज नहीं होती है। तो 8051 में माइक्रो कंट्रोलर में मोड्स को डिसाइड करने के लिए सिर्फ ये 2 पिन यूज होती है, SM0, SM1। अगर ये दोनों बिट 0 है तो मोड 0 चलेगा, 01 है तो मोड 1 होगा, 10 है तो मोड 2 होगा, 11 है तो मोड 3 होगा। ये SM2 वाली मोड वाली पिन 8051 में यूज नहीं होती है, इट इज यूज इन अदर माइक्रो कंट्रोलर वेयर मोड्स आर मोर। इज दैट क्लियर, ये पूरा फॉरवर्ड मैंने आपको समझाया हूँ। तो देखो, सबसे पहले ये SM0 SM1 का ही समझा रहा है कि कितने मोड्स है अपने पास, टोटल 4 मोड्स है। तो दिस बिट्स आर यूज टू सिलेक्ट मोड ऑफ सीरियल कम्युनिकेशन एज गिवन इन द टेबल। तो ये टेबल में दिया हुआ है कि कौन सा मोड सिलेक्ट करना है। तो जब SM0 SM1 00 रहेगा तो मोड 0 सिलेक्ट होगा। मोड 0 में ये किसके जैसा काम करेगा, नॉर्मल 8 बिट रजिस्टर के जैसा काम करेगा, 8 बिट शिफ्ट रजिस्टर, जस्ट 8 बिट आपका सीरियली डेटा ट्रांसमिट होगा, 8 बिट सीरियली डेटा रिसीव होगा। तो शिफ्ट रजिस्टर के थ्रू, आपको पता है ना शिफ्ट रजिस्टर का कॉन्सेप्ट, शिफ्ट रजिस्टर में क्या होता है, एक एक डेटा शिफ्ट होता है ना, तो वही है, एक टाइम पे एक डेटा क्या होगा, सीरियली ट्रांसमिट होगा, शिफ्ट होगा, एक टाइम पे एक डेटा सीरियली रिसीव होगा, शिफ्ट होगा। तो शिफ्ट रजिस्टर यूज होते हैं सीरियली डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए, सीरियली डेटा को रिसीव करने के लिए। और एक चीज यहाँ पे आपको समझना जरूरी है, यहाँ पे एक नई चीज आ रही है सीरियल कम्युनिकेशन में, उसको बोलते हैं बॉड रेट। ये बॉड रेट क्या होता है, व्हाट यू मीन बाय बॉड रेट, बॉड रेट इज द रेट ऑफ मेजरमेंट ऑफ सीरियल कम्युनिकेशन, यानी नंबर ऑफ बिट ट्रांसमिटेड पर सेकेंड, उसको क्या बोलते हैं, बॉड रेट। तो सीरियल कम्युनिकेशन में एक चीज की सेटिंग हम लोग को करना पड़ता है, कभी भी हम लोग को सीरियल कम्युनिकेशन इस्तेमाल करना पड़ता है, तो सबसे पहले ना क्या सेट करना पड़ता है उसके लिए, उसका बॉड रेट। तो बॉड रेट का मतलब क्या होता है, बॉड रेट इज नथिंग बट नंबर ऑफ बिट्स ट्रांसमिटेड पर सेकेंड, एक सेकेंड में कितने नंबर ऑफ बिट्स सीरियली ट्रांसमिट और सीरियली बिट रिसीव हो रहे हैं, उसको बोलते हैं बॉड रेट। तो अलग अलग मोड के हिसाब से अलग अलग बॉड रेट सेट होता है। तो इसके लिए मोड जीरो में जो बॉड रेट सेट होगा वो क्या सबसे सेट होगा, 1/12 ऑफ द क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी, जिस तरीके से टाइमर में हम लोग ने देखे थे ना, 1/12 ऑफ द क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी होता है। तो यहाँ पे जो बॉड रेट जो सेट होगा वो कितने के हिसाब से सेट होगा, 1/12 ऑफ द क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी के हिसाब से सेट होगा। ठीक है, तो मोड जीरो नॉर्मल 8 बिट शिफ्ट रजिस्टर है, जो बॉड रेट जिसका कैसा सेट होता है, 1/12 ऑफ द क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी के हिसाब से सेट होता है। सेकेंड 01 यानी मोड वन में 8 बिट यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर, UART। यहाँ पे शिफ्ट रजिस्टर था, अब यहाँ पे क्या नाम दे दिया, UART।
तो यूएआरटी स्टैंड फॉर, ये सीरियल कम्युनिकेशन का ही नाम है, यूएआरटी स्टैंड फॉर यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर। तो यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर 8 बिट यूएआरटी यूज होता है, और इसकी जो बॉड रेट है वो कौन डिसाइड करता है, टाइमर वन डिसाइड करता है। तो ये मोड में टाइमर वन डिसाइड करेगा आपका बॉड रेट क्या हिसाब से आपको सेट करना है, ठीक है। नेक्स्ट मोड क्या है आपका 10, यानी 10 सेट करने में मोड टू। अब देखो मोड टू में आपका क्या आ गया, 9 बिट आ गया ना, मैं जो बोल रहा था कोई मोड में 9 बिट का ट्रांसमिशन भी होता है, तो वो मोड टू मोड थ्री है जहाँ पे 9 बिट डेटा सीरियली ट्रांसमिट और सीरियली रिसीव होता है। तो 9 बिट यूआरटी जिसमें बॉड रेट मोड टू में, जिसमें बॉड रेट क्या होता है 1/32 ऑफ द क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी होता है, यानी इसका डबल मोड जीरो का डबल सीधा बॉड रेट इसमें होता है, किसमें मोड टू में। तो क्योंकि क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी कितने से डिवाइड होती है, 1/32 से डिवाइड होती है। और लास्ट वाला जो मोड है वो मोड थ्री 9 बिट यूआरटी है, लेकिन इसमें जो बॉड रेट जो है वो डिसाइड कौन करता है, टाइमर वन डिसाइड करता है। तो इट इज डिसाइडेड बाय टाइमर वन। तो किसी किसी में फिक्स बॉड रेट है, किसी में टाइमर वन के हिसाब से। फिक्स बॉड रेट किसमें किसमें, मोड जीरो और मोड टू में फिक्स बॉड रेट है, यानी क्या 1/12 ऑफ द क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी होगा, 1/32 ऑफ द क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी होगा, इसमें बॉड रेट फिक्स हो गया, इसमें आप अपने मन से चेंज नहीं कर सकते हो। और चेंज करने वाला कॉन्सेप्ट किसमें दिया गया है, यानी फ्लेक्सिबल वाला बॉड रेट करने के लिए किसमें दिया गया है, आपके पास मोड वन में और मोड थ्री में, जो किससे डिसाइड होता है, डिटरमाइंड बाय टाइमर वन, डिटरमाइंड बाय टाइमर वन। तो ये चार मोड्स थे। तो ये पूरा पिन आपको एक्सप्लेनेशन दे रहा है SM2 जो मैं बताया, इट इज यूज फॉर मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन। तो मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन के लिए यूज होता है। नॉर्मली अभी जीरो रखते हो क्योंकि 8051 में इसको यूज नहीं करते अभी हम लोग। फिर REN दिस बिट इज यूज टू एनेबल डेटा रिसीविंग। तो जब तक ये पिन को आप हाई नहीं दोगे तब तक आप कोई भी डेटा सीरियली रिसीव नहीं कर पाओगे। TB8 ट्रांसमिट बिट 8, RB8 रिसीव बिट 8, TI ट्रांसमिट इंटरप्ट फ्लैग, RI रिसीव इंटरप्ट फ्लैग। तो यही सिर्फ एक्सप्लेनेशन आपको लिखना होगा जब भी आपको क्वेश्चन आए, ड्रॉ एंड एक्सप्लेन ASCON रजिस्टर फॉर्मेट। तो ASCON रजिस्टर का फॉर्मेट बनाना पड़ेगा और उसका एक्सप्लेनेशन इस तरीके से देना पड़ेगा, जब SM0 SM1 ऐसा होगा तो क्या मोड होगा और वो मोड में क्या होता है, और ये सारी पिन्स का एक्सप्लेनेशन इस तरीके से देना होगा। अब मैं आगे आपको ले चलता हूँ, जिस तरीके से आपको दिया हुआ है कि मोड्स भी आपको एक्सप्लेनेशन करना है, मोड्स भी अंडरस्टैंड करना है। तो मोड जीरो, मोड वन, मोड टू, मोड थ्री में क्या होता है, हालांकि हम लोग ने नॉर्मल तो अंडरस्टैंड कर चुके हैं वो टेबल को देख के, जस्ट थोड़ा सा ब्रीफ डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। तो सीरियल कम्युनिकेशन मोड जीरो, तो सीरियल कम्युनिकेशन में मोड जीरो में किस तरीके से काम होता है, जैसा मैं आपको बता रहा था, ये 8051 माइक्रो कंट्रोलर, उसकी दो पिन यूज होती है, TXD और RXD। TXD से ट्रांसमिट डेटा होता है और RXD से रिसीव डेटा होता है। तो ये मोड जीरो में शिफ्ट रजिस्टर का काम करता है, आपका मोड जीरो में शिफ्ट रजिस्टर, सीरियली डेटा आपका ट्रांसमिट होता है, सीरियली डेटा रिसीव होता है। तो ये जो TXD है उसका कहाँ पे कनेक्शन होगा, शिफ्ट रजिस्टर के क्लॉक इनपुट पे होगा, और शिफ्ट रजिस्टर के डेटा पे आपका कहाँ पे कनेक्शन होगा, रिसीव डेटा पिन पे होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका TXD से डेटा ट्रांसमिट होगा, क्लॉक इनपुट की तरफ जाएगा, और यहाँ से आपका आउटपुट बाहर होगा, सीरियली डेटा ट्रांसमिट हुआ। और जब सीरियली डेटा रिसीव होने की बात आएगी तो यहाँ से डेटा आपका कहाँ पे जाएगा, रिसीव डेटा पिन पे जाएगा, डेटा पिन से रिसीव डेटा पिन पे जाएगा। और इसमें एक बात है, यहाँ पे बॉड रेट फिक्स होता है कितने के हिसाब से, 1/12 ऑफ द क्लॉक फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी। तो 8-bit शिफ्ट रजिस्टर मोड, मोड जीरो यूजेस एज बव एज एन 8-bit शिफ्ट रजिस्टर दैट ट्रांसमिट एंड रिसीव डेटा ऑन P3.0 TXD एंड P3.1 इट यूजेस द आउटपुट द शिफ्ट क्लॉक। तो यहाँ पे भी वही मेंशन किया हुआ है कि जैसा जो चीज़ मैं बता रहा था, P3.0 आपका TXD पिन है, तो TXD पिन में क्या होता है, ट्रांसमिट होता है डेटा यहाँ से, क्लॉक इनपुट पे कनेक्ट होता है, और रिसीव करने के लिए आपको शिफ्ट रजिस्टर के डेटा का कनेक्शन कहाँ पे करना होगा, RXD पिन ऑफ माइक्रो कंट्रोलर पे करना होगा रिसीव करने के लिए। इस केस में बॉड रेट फिक्स होता है कितने के हिसाब से, 1/12 ऑफ द ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी के हिसाब से बॉड रेट इज फिक्स, मतलब जो नंबर ऑफ बिट्स ट्रांसमिट हो गए पर सेकेंड, वो हमेशा आपका कैलकुलेशन जो होगा वो कितने के हिसाब से होगा, 1/12 ऑफ द ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी के हिसाब से होगा। इट कैन बी यूज फॉर पोर्ट एक्सपांशन, तो पोर्ट को एक्सपांड करने के लिए भी यूज हो सकता है। नेक्स्ट आते हैं मोड वन में। तो मोड वन में मैंने आपको क्या समझाया था, इसका जो बॉड रेट है वो कौन डिसाइड करता है, डिटरमाइंड बाय टाइमर वन। तो डिटरमाइंड बाय टाइमर वन के हिसाब से इसमें बॉड रेट डिसाइड होता है। स्टैंडर्ड 8-bit UART है, यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर मोड। 10 bits आर ट्रांसमिटेड थ्रू TXD एंड रिसीव फ्रॉम RXD। 10 bits मतलब क्यों दिया हुआ है, इसमें 10 bits क्यों दिया हुआ है, 8-bit आपका डेटा है
और दो एक्स्ट्रा बिट जो लगाते हो, वन स्टार्ट बिट होता है, वन स्टॉप बिट होता है, तो मिला के टोटल कितनी बिट हो जाती है, 10 बिट ट्रांसमिट होती है। समझ में आई बात? हम लोग ने वो पहला डायग्राम जो देख चुके थे, पहले डायग्राम में ही मैंने आपको समझाया था, 8 बिट डेटा होता है और दो एक्स्ट्रा बिट भी साथ में ट्रांसमिट होती है, वो कौन सी होती है, एक स्टार्ट बिट होती है और एक स्टॉप बिट होती है, तो मिला के टोटल कितनी बिट्स हो गई, 10 बिट्स हो गई। तो 10 बिट टोटल ट्रांसमिट होती है, रिसीव होती है, स्टार्ट बिट 0, 8 बिट डेटा एंड स्टॉप बिट, इस तरीके से पैटर्न में हमेशा ट्रांसमिट होता है। सबसे पहले स्टार्ट बिट होती है 0, फिर 8 बिट का डेटा होता है, फिर स्टॉप बिट 1 होती है। बॉड रेट इज वेरिएबल एंड कैन बी डिटरमाइंड बाय यूजिंग टाइमर 1। तो ये केस में जो बॉड रेट है वो क्या होता है, वेरिएबल है, और कौन डिसाइड करता है, इट इज डिसाइडेड बाय टाइमर 1। तो ये डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, पहले सबसे पहले क्रिस्टल का फ्रीक्वेंसी है, क्रिस्टल ऑसिलेटर है, वो पहले डिवाइड बाय 12 होता है, फिर वो हिसाब से आपको क्लॉक फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है, फिर क्लॉक फ्रीक्वेंसी को आप डिवाइड करते हो किससे, 32 से, बाय यूएआरटी। तो ये यूएआरटी यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीव ट्रांसमीटर क्या करता है, इस क्लॉक फ्रीक्वेंसी को डिवाइड बाय 32 करेगा, तब आपको बॉड रेट मिलेगा। तो यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है किस तरीके से बॉड रेट सेट होता है। तो बॉड रेट मतलब क्या, नंबर ऑफ बिट्स ट्रांसमिटेड पर सेकेंड। तो ये बॉड रेट जो दिखा रहा है, यहाँ पे बॉड रेट कितना दिखा रहा है आपको, 28,800 बिट्स पर ट्रांसमिटेड, बिट्स पर सेकेंड। तो ये 28,800 की फ्रीक्वेंसी के हिसाब से बॉड रेट सेट होगा। पहले यहाँ पे क्या हुआ, क्रिस्टल ऑसिलेटर था जो कितने का था, 11.0592 मेगाहर्ट्ज का था, फिर वो टाइमर के ऑपरेशन में आपको पता है डिवाइड बाय 12 होता है, तो डिवाइड बाय 12 हो गया, आपको क्या मिला, टाइमर की फ्रीक्वेंसी मिली, ठीक है, तो 921.6 किलोहर्ट्ज। अब सीरियल कम्युनिकेशन के लिए क्या होगा, वो डिवाइड बाय 32 होगा, ये जो टाइमर की फ्रीक्वेंसी वो डिवाइड बाय 32 होगी, किससे, बाय यूएआरटी से, तब जाके आपको फ्रीक्वेंसी यहाँ पे कितनी मिली, 28,800 हर्ट्ज। अब ये 28,800 हर्ट्ज आप बॉड रेट के लिए सेट करोगे, क्या हिसाब से आपको बॉड रेट सेट करना है, तो टाइमर 1 सेट करेगा। ट्रांसमिशन बिगिंस व्हेनेवर डेटा इज रिटर्न टू एसबफ, रिसेप्शन बिगिंस इफ द REN बिट इट इज सेट हाई एंड टू लो पल्स इज सेंड ऑन RHD, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका ट्रांसमिशन जो होगा वो किसके थ्रू होगा, एसबफ रजिस्टर के थ्रू होगा, और रिसीव करने के लिए हमेशा ये ध्यान में रखना है कि REN बिट जो SCON रजिस्टर की है वो हमेशा सेट होना चाहिए, हाई होना चाहिए, अगर वो हाई नहीं है तो आप कोई भी डेटा रिसीव नहीं कर पाओगे। दिस मोड इज जनरली यूज टू कम्युनिकेट इन 8-bit ASCII कोड। तो जनरली ये किस लिए यूज होता है, 8-bit ASCII कोड को कम्युनिकेशन करने के लिए ये पर्टिकुलर मोड यूज होता है। फिर मोड टू में जैसा कि आपको बताया, खाली क्या हो जाता है, सब वैसे रहता है, फिक्स बॉड रेट होता है, लेकिन 9-bit डेटा ट्रांसमिट होता है। तो टोटल कितनी बिट ट्रांसमिट होती है, यहाँ पे 11-bit ट्रांसमिट होती है, 9-bit डेटा, एक स्टार्ट बिट और एक स्टॉप बिट। पहले सबसे पहले स्टार्ट बिट 0 होगा, फिर 8-bit डेटा होगा, फिर वो जो प्रोग्रामेबल 9-bit डेटा बिट होगी जो कहाँ से होगी, आपकी सीरियल कंट्रोल रजिस्टर से, फिर लास्ट में आपका क्या होगा, स्टॉप बिट। यानी टोटल कितनी बिट ट्रांसमिट होती है, कितनी बिट रिसीव होती है, ये मोड में टोटल 11-bit ट्रांसमिट रिसीव होती है, दो आपकी स्टार्ट बिट स्टॉप बिट और बाकी 9-bit डेटा। 9-bit डेटा में 8-bit डेटा आपका कहाँ पे रहेगा, सीरियल बफर रजिस्टर में, और एक डेटा जो आपका रहेगा वो आप कहाँ से यूज करोगे, SCON रजिस्टर से यूज करोगे। तो ऑन ट्रांसमिट 9-bit TB8 यूज होती है, ऑन रिसीव 9-bit RB8 यूज होती है। तो ये दोनों भी बिट हम लोग ने देख चुके हैं, RB8 TB8 जो कौन से रजिस्टर में होती है, SCON रजिस्टर में होती है। और बॉड रेट इसका प्रोग्रामेबल है टू 1/32 और 1/64 द ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी। बॉड रेट प्रोग्रामेबल मतलब फिक्स है, खाली आप प्रोग्राम कितने बाय कर सकते हो, 1/32 से कर सकते हो या 1/64 से कर सकते हो, जैसा कि मैंने ये मोड में दिखाया था आपको। आप बॉड रेट इसका जो है वो फिक्स रहेगा, या तो 1/32 ऑफ क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी होगा या 1/64 ऑफ क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी होगा, आप डिटरमाइन नहीं करोगे टाइमर 1 से। यहाँ पे फिक्स बॉड रेट है, यहाँ पे वेरिएबल बॉड रेट है, इसलिए ना ये मोड को क्या बोलते हैं मालूम, फिक्स बॉड रेट वेरिएबल बॉड रेट, फिक्स बॉड रेट वेरिएबल बॉड रेट। इसमें बॉड रेट फिक्स क्यों है, क्योंकि खाली डायरेक्टली 1/32 ऑफ क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी होता है, तो फिक्स हो गया, अब जो फ्रीक्वेंसी आएगी उतने के हिसाब से बॉड रेट सेट होगा। यहाँ पे आपके पास डिटरमाइन करने के लिए, वेरिएबल करने के लिए ऑप्शन है, आप टाइमर 1 से वेरिएबल करा सकते हो, वेरी करा सकते हो, आप अपने हिसाब से सेट करा सकते हो। और ये मोड 2 में भी फिक्स हो गया, या तो 1/32 होगा या तो 1/64 होगा, इसलिए यही दिया हुआ यहाँ पे, या तो 1/32 होगा या तो 1/64 ऑफ द ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी होगा, और जो फ्रीक्वेंसी आए फिर वो हिसाब से आपको बॉड रेट आपका फिक्स हो जाएगा, इट इज़ नॉट वेरिएबल। तो मोड 2 में फिक्स बॉड रेट है, मोड 0 में फिक्स बॉड रेट है, वेरिएबल बॉड रेट किस में, मोड 1 और मोड 3 में।
लास्ट आ गया आपका मोड थ्री। मोड थ्री में अभी 9 बिट का ट्रांसमिशन होता है जैसा उसमें देखा गया, खाली यहाँ पे क्लास सेंटेंस में डिफरेंस नजर आएगा। द बॉड रेट इज वेरिएबल एंड कैन बी डिटरमाइंड बाय यूजिंग टाइमर वन। तो इसमें जो बॉड रेट है, रेट ऑफ ट्रांसमिशन जो है वो वेरिएबल है, और वो किससे डिसाइड होता है, टाइमर वन से डिसाइड होता है। इसके इससे रिलेटेड हम लोग प्रोग्रामिंग वगैरह सब देखने वाले हैं, कैसे हम लोग टाइमर वन का इस्तेमाल करेंगे सीरियल कम्युनिकेशन में, ये सारी चीज़ हम लोग के आगे प्रोग्रामिंग में है, लेक्चर में प्रोग्रामिंग है, तो हम लोग को ये प्रोग्रामिंग से और थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा ये सब चीज़। तो खाली मोड में आपको एक्सप्लेनेशन करना था, कौन सा बॉड रेट फिक्स है, कौन सा बॉड रेट वेरिएबल है, ये थोड़ा ध्यान में रखो। तो बॉड रेट जो फिक्स वाला कौन सा है, मोड जीरो और मोड टू है, और वेरिएबल वाला कौन सा है, मोड वन और मोड थ्री है। तो पूरी समरी जो आज के लेक्चर की समरी क्या है, हमने सीरियल कम्युनिकेशन का टॉपिक आज किया है। सीरियल कम्युनिकेशन से रिलेटेड जो दो स्पेशल फंक्शन रजिस्टर इन्वॉल्व होते हैं वो कौन कौन से है, एक एसबॉब रजिस्टर है, एक एसकॉन रजिस्टर है। एसबॉब रजिस्टर में कुछ भी नहीं होता है, जस्ट वो ब्लैंक रजिस्टर होता है जो सिर्फ किस लिए यूज होता है, आपके सीरियली डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए, सीरियली डेटा को रिसीव करने के लिए। यानी आपका जो भी सीरियली डेटा जाएगा या आएगा वो किसके थ्रू आएगा, एसबॉब रजिस्टर के थ्रू आएगा। बाकी एसकॉन का हम लोग ने देखे बहुत मेजर काम है, इस एसकॉन रजिस्टर में आप सीरियल कम्युनिकेशन का मोड सेट कर सकते हो, चार मोड में से कौन सा मोड सेट करना है वो करो। फिर अगर आपको रिसीव करना है तो रिसीव एनेबल पिन है, जब तक वो हाई नहीं होगी तब तक कोई डेटा सीरियली रिसीव नहीं हो पाएगा। फिर अगर आपको 9 बिट डेटा ट्रांसमिशन रिसेप्शन करना है तो TB8 RB8 करके बिट दी हुई है वो इस्तेमाल में आती है। और हम लोग ने TIRI फ्लैग को भी देखा जिससे ये मालूम पड़ता है कि कब आपका डेटा सीरियली ट्रांसमिट हो गया, कब आपका डेटा सीरियली रिसीव हो गया, तो उसका इंटीमेशन वो दो फ्लैग के थ्रू मालूम पड़ेगा, RI और TI। और इन दी एंड हम लोग ने चार मोड को पूरा अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड किया सीरियल कम्युनिकेशन के। मोड जीरो, मोड जीरो में 8 बिट शिफ्ट रजिस्टर है जिसका बॉड रेट फिक्स होता है, इट इज ओनली क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी डिवाइड बाई 12। फिर मोड वन में क्या है, स्टैंडर्ड 8 बिट है, स्टैंडर्ड 8 बिट यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर है, लेकिन इसका बॉड रेट वेरिएबल है जो आप किससे डिसाइड कर सकते हो, यूजिंग टाइमर वन के ओवरफ्लो से आप डिसाइड कर सकते हो। तो टाइमर वन जब ओवरफ्लो होगा तो वो हिसाब से आप इसका बॉड रेट वेरी करा सकते हो, चेंज करा सकते हो। मोड टू, इसमें 9 बिट का ट्रांसमिशन होता है, 9 बिट UART है, 9 बिट यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर का काम होता है, लेकिन इसमें जो बॉड रेट है वो फिक्स होता है, या तो F/32 होगा, क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी /32 होगा, या तो क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी /64 होगा, इसमें बॉड रेट फिक्स होगा। लास्ट वाला मोड थ्री, 9 बिट UART है, लेकिन इसमें बॉड रेट वेरिएबल है जो किसके हिसाब से डिटरमाइंड होगा, टाइमर वन के ओवरफ्लो के हिसाब से डिसाइड होगा। नाउ द टाइम इज टू अटेम्प्ट MCQ सेट क्वेश्चन। तो ये आपके सामने MCQ क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है, इन सीरियल कम्युनिकेशन मोड वन बॉड रेट इज कैलकुलेटेड यूजिंग। तो सीरियल कम्युनिकेशन में मोड वन का जो बॉड रेट है वो किसके थ्रू कैलकुलेट होता है, जल्दी से बताओ, अभी वही सब बता रहा था, एसकॉन के थ्रू, एसबफ के थ्रू, टाइमर के थ्रू, पीकॉन के थ्रू। मोड वन में जो बॉड रेट है वो किसके थ्रू कैलकुलेट होता है, जल्दी फास्ट आंसर, एसकॉन रजिस्टर के थ्रू, क्या बोले, एसबफ, एसबफ, यस। पहले एक ध्यान से देख, अभी तो बताता हूँ, ये मोड वन है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वेरिएबल बॉड रेट यूजिंग किससे, किससे पढ़, इधर पे क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है इधर पे, टाइमर लिखा हुआ है, क्या आएगा इधर पे आंसर, टाइमर आएगा। तो इन सीरियल कम्युनिकेशन मोड वन बॉड रेट इज कैलकुलेटेड यूजिंग किससे, टाइमर से, तो टाइमर से होता है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसकॉन इज डैश रजिस्टर, कितने बिट का रजिस्टर है, या क्या दिया हुआ है इसमें, बिट एड्रेसेबल है, नॉट बिट एड्रेसेबल है, 16 बिट का रजिस्टर है, पावर कंट्रोल है, क्या आएगा इसका आंसर, एसकॉन कैसा है, बिट एड्रेसेबल है या नॉट बिट एड्रेसेबल है, या 16 बिट एड्रेसेबल है, या 16 बिट का रजिस्टर है, या पावर कंट्रोल है, क्या है, ये ऑप्शन को देखते हुए क्या सही आंसर होगा इसका, जैसा ऑप्शन दिया हुआ है, इस ऑप्शंस को देखते हुए क्या सही आंसर हो सकता है इसका, जल्दी से जवाब दो। डी, पावर कंट्रोल। पावर कंट्रोल कहां से आएगा यार, पावर कंट्रोल के लिए तो पीकॉन रजिस्टर यूज होता है,
पावर कंट्रोल के लिए पीकॉन रजिस्टर था जो आइडल मोड और पावर डाउन मोड डिसाइड करता है। बिट एड्रेसेबल समझे, आप एक सिंगल बिट को भी एड्रेस कर सकते हो। अगर कोई बिट को हाई करना है तो आप सिंगल बिट को हाई दे सकते हो, सिंगल बिट को लो दे सकते हो। तो यहाँ पे ये ऑप्शंस को देखते हुए आपके पास एक करेक्ट आंसर है, वो है बिट एड्रेसेबल। तो एस्कॉन जो है वो सीरियल कंट्रोल रजिस्टर है, ना कि पावर कंट्रोल, उसको सीरियल कंट्रोल बोलेंगे। और ये जो है वो बिट एड्रेसेबल है, यानी सिंगल बिट को आप एड्रेस कर सकते हो, लॉजिक वन लॉजिक जीरो दे सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश बिट इज यूज फॉर मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन। तो मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन करने के लिए कौन सी बिट यूज होती है, मैं भी वही बता रहा था, SM0, SM1, SM2, REN। तो SM0, SM1 तो दो बिट को यूज होती है, और SM2 जो है वो मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन के लिए यूज होती है, मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन। और REN तो रिसीव एनेबल करने के लिए यूज होती है। तो आंसर क्या है इसका, SM2। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया हुआ है, डैश एंड डैश पिंस आर यूज फॉर सीरियल कम्युनिकेशन। कौन कौन सी पिंस यूज होती है सीरियल कम्युनिकेशन करने के लिए, माइक्रो कंट्रोलर की पिन की बात कर रहे हैं, माइक्रो कंट्रोलर की पिन कौन सी यूज होती है सीरियल कम्युनिकेशन के लिए, RITI, RXD, TXD, XTL, XTL1, XTL2, TR0 एंड TR1। तो कौन सी पिन यूज होती है माइक्रो कंट्रोलर की, 8051 पिन डायग्राम में जो माइक्रो कंट्रोलर की कौन सी दो पिन है जो सीरियल कम्युनिकेशन के यूज होती है, ऑप्शन बी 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 बी। पहले तू ए बोल रहा था ना, RXD एंड TXD, ये तो दोनों फ्लैग है। जब आपका ट्रांसमिट हो जाएगा तो ये एस्कॉन रजिस्टर में दिखाएगा, एस्कॉन रजिस्टर की बिट है। माइक्रो कंट्रोलर के पिन्स ये है RXD एंड TXD। तो RXD एंड TXD दो पिन्स माइक्रो कंट्रोलर 8051 पे दी रहती है जो सीरियल कम्युनिकेशन के यूज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एस्कॉन रजिस्टर इज लोडेड विथ 50H इंडिकेटिंग डैश। अब ये क्वेश्चन थोड़ा आपको ट्रिकी दे दिया, अगर एस्कॉन रजिस्टर में आप 50H लोड करते हो तो इसका मतलब क्या है, कौन सा मोड है, कौन सा सीरियल कम्युनिकेशन का मोड है, मोड 0 है, मोड 1 है, मोड 2 है, मोड 3 है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको तो एस्कॉन रजिस्टर पे जाना पड़ेगा। अब एस्कॉन रजिस्टर में अगर 5 सेट करता हूँ, 5 का मतलब क्या होता है, टेल मी 5, 0101 बराबर ना, 0101। तो ये 01 मतलब कौन सा मोड हुआ, 01 मतलब कौन सा मोड हुआ, 01 मतलब कौन सा मोड हुआ, पढ़ो ना बाबा इधर पे, 01 मतलब कौन सा मोड हुआ, मोड 1। ठीक है आपको, हाँ। तो अगर आप माइक्रो कंट्रोलर 8051 में अगर आप लोड कर रहे हो 50H तो मतलब क्या हुआ, मोड 1 हुआ, तो सीरियल कम्युनिकेशन का मोड 1 हुआ। लास्ट क्वेश्चन इसका, डैश इज यूज ऑफ टाइमर टू जनरेट बॉड रेट इन सीरियल कम्युनिकेशन। तो कौन सा मोड टाइमर यूज करता है बॉड रेट जनरेट करने के लिए, कौन सा, ठीक है। तो पहले मैं यहाँ पे आंसर में टाइमर दिया करेक्ट है, इसमें सेकंड में बिट एड्रेसेबल करेक्ट है, इसमें आंसर SM2 पिन मल्टी प्रोसेसर के लिए यूज होता है। यहाँ पे पिन में क्या यूज होता है, RXD TXD पिन यूज होता है, ओके। एस्कॉन रजिस्टर इज लोडेड विद 50 तो कौन सा होगा, सीरियल मोड 1 होगा। और यहाँ पे आपको आंसर दिया हुआ है मोड 2, मोड 2 इज यूज ऑफ टाइमर टू जनरेट बॉड रेट इन सीरियल कम्युनिकेशन। तो मोड 2 जो यूज होता है टाइमर का इस्तेमाल करता है बॉड रेट के लिए। ओके, सो दैट्स ऑल फॉर टुडेस लेक्चर, थैंक यू ऑल ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग, लिसनिंग, अंडरस्टैंडिंग, थैंक यू वेरी मच।